بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں اکبر علی بٹی اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹی ویس ٹی وی. ناظرین, آج ہمارے ساتھ انتہائی موسٹ سینئر ماہر تعلیم اور بڑی اچھی شخصیت جناب میاں احسان اللہ صاحب, چیئرمین القلم ریڈینٹ سکول موجود ہے. آپ کی بہترین خدمات کی وجہ سے گزشتہ 15 سال سے پی ایس اے علی پور چٹھہ کے صدر بھی ہیں. پی ایس اے ایک پرائیویٹ سیکٹر کے لیے پی ایس اے ایک بہترین پلیٹ فارم ہے جس پر یہ اپنی کمیونٹی کے جو بھی مسائل ہوتے ہیں وہ گزشتہ 15 سال سے حل کرے, اور یہی وجہ ہے کہ ان کو گزشتہ 15 سال نہ ہی کسی الیکشن کی ضرورت پڑی ہے ہٹانے کے لیے, نہ ہی کسی کو عدم اعتماد کی تحریک چلانے کی ضرورت پڑی ہے. بہترین کام کر رہے ہیں علی پور سطح پر, اور آج ہم انہی کی زبانی ان کی جو بھی کامیابیاں ہیں وہ آپ کو سنوائیں گے. تو آئیے ناظرین, ہم جناب میاں احسان اللہ صاحب سے اپنی گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم جی میاں صاحب. وعلیکم السلام جی. میاں صاحب کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. میاں صاحب ماشاء اللہ گزشتہ 15 سال سے آپ تعلیم کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں, اس کے علاوہ سماجی کاموں میں بھی, مذہبی میں بھی آپ کا ایک نام رکھتے ہیں. تو آپ پہلے تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ ایجوکیشن میں کیسے آنا ہوا؟ ایجوکیشن میں شروع سے بچپن سے جو ہے نا یہ مجھے ایک شوق بلکہ جنون تھا کہ میں ٹیچر جو ہے نا وہ بننا چاہتا ہوں. کچھ اس میں لازمی کردار جو ہے نا وہ ہماری وراثت کا بھی ہے. میرے والد صاحب جو ہے نا وہ بھی امام مسجد اور ٹیچر جو ہے نا وہ رہے ہیں. بھائی بھی جو ہے نا وہ اسی جو ہے نا وہ فیلڈ میں ہے. تو میرے اندر ایک جنون کی حد تک جو ہے نا وہ یہ تھا کہ میں نے ٹیچر بھی جو ہے نا وہ بننا ہے. بہت اچھے میرے مارکس جو ہے نا وہ آتے رہے, مجھے انجینئر یا ڈاکٹر بننے کا بھی موقع جو ہے نا وہ ایزیلی مل سکتا تھا, لیکن الحمدللہ میں بہت زیادہ جو ہے نا وہ مطمئن ہوں کیونکہ میں اپنا ایک جنون اور شوق بھی جو ہے نا وہ پورا اس میں جو ہے نا وہ کر رہا ہوں, اور الحمدللہ کوشش جو ہے نا وہ کر رہا ہوں کہ اچھے طریقے سے بچوں کو جو ہے نا وہ ٹیچ بھی کر سکوں, ان کو ٹرین بھی جو ہے نا وہ کر سکوں. اچھا ماشاء اللہ, راویان جی, لاہور سے آپ نے گریجویشن کی اور اس کے بعد اچھی تعلیم حاصل کی. اس وقت میں جہاں تک میرا نالج ہے کہ ایزیلی سرکاری نوکری بھی مل سکتی جی بالکل. پھر آپ کے والد صاحب بھی ٹیچر, سرکاری ٹیچر تھے, پھر آپ بھائی بھی میرا خیال سے سرکاری ہے. اچھا, آپ نے سرکاری ملازمت چھوڑ کر یعنی ادھر ترجیح نہیں دی, پرائیویٹ سیکٹر کو کیوں اپنایا, اس کی کیا وجہ ہے؟ میں اگر تھوڑا سا بریف کروں نا چاند ایک جملوں میں اپنی ایجوکیشن کو, تو 1984 میں نے پرائمری کا امتحان جو ہے اس وقت سینٹر رسول نگر ہوتا تھا, ٹھیک ہے, میں نے الحمدللہ وہاں پہ جو ہے نا وہ ٹاپ کیا, مجھے اسکالرشپ جو ہے نا وہ ملا. اس کے بعد گورنمنٹ ہائی اسکول علی پور میں میرا ایڈمیشن جو ہے نا ہوا, یہاں پہ میں نے 8th کلاس میں اسکالرشپ لیا, پھر 10th کلاس میں اسکالرشپ جو ہے نا وہ لیا. اس کے بعد 86 میں میں پھر جو ہے نا وہ چلا گیا لاہور, جو ہے نا وہ میرا ایڈمیشن ہوا جی سی میں. وہاں پہ ایف ایس سی میں بڑے اچھے جو ہے نا وہ مارکس آئے, بی ایس سی میں الحمدللہ بڑے اچھے جو ہے نا وہ مارکس آئے. میرے دوست جو میرے ساتھ تھے وہ مجھے موٹیویٹ بھی کرتے رہے کہ آپ کا میرٹ جو ہے نا وہ بن جاتا ہے تو آپ ادھر جو ہے نا وہ آ جائیں, انجینئرنگ کے شعبے کی طرف جو ہے نا وہ آ جائیں. لیکن میں ایک ایسا جو ہے نا وہ کام کرنا چاہتا تھا, ٹیچر جو ہے نا وہ بننا چاہتا تھا, اور میری یہ خواہش تھی کہ میں ایک ایسا ادارہ, ایک ایسا انسٹیٹیوشن جو ہے نا وہ لانچ کروں جس میں میں اپنے رولز اینڈ ریگولیشن جو ہے نا ان کو امپلیمنٹ جو ہے نا وہ کر سکوں, اور بہتر طریقے سے امپلیمنٹ کر کے یہ آنے والی جو جنریشن ہے, نسل ہے, اس کو میں بہتر طور پہ جو ہے نا وہ گائیڈ کر سکوں, اچھی تعلیم یا اچھا جو تجربہ ہے وہ دے سکوں. ہاں جی, بچوں کو. اچھا, یہ بات آپ کی جو ہے نا وہ ٹھیک ہے کہ اس وقت بڑی ایزیلی جو ہے نا وہ جاب مل سکتی تھی, اور بہت ایزیلی جو ہے نا وہ مجھے جاب مل سکتی تھی, لیکن میرا ایک اپنا جو ہے نا وہ مائنڈ تھا, اور ایک اور جو ہے نا وہ چیز یہ تھی کہ اس وقت مطلب جو گورنمنٹ ادارے تھے نا شاید ان کے اندر کوئی اتنا اچھا ماحول نہیں تھا, میں اس سے نا امپریس نہیں تھا. میں چاہتا تھا خود میں ایک ایسا ادارہ جو ہے نا وہ قائم کروں جس میں بہتر طریقے سے بچوں کو جو ہے نا وہ ٹرین جو ہے نا وہ کیا جا سکے. مطلب کہ اس وقت گریجویشن لوگ بھی تو بہت کم ہوتے تھے. ہاں جی, ایس سی آپ نے ماشاء اللہ کی, تو اس وقت تو بہت کم لوگ تھے. ہاں بالکل, ایسے ہی آپ تو اگر ٹیچنگ میں بھی جاتے تو وہاں بھی بہت اچھی جاب مل سکتی تھی آپ کو, لیکن چلیں, مطلب کہ آپ کا ایک ویژن تھا, یہ کوشش تھی کہ میں اپنا ادارہ اور اچھے طریقے سے میں رن کروں, اچھی طرح لوگوں کو ایجوکیٹ کروں, تو وہ آپ کر رہے ہیں. اچھا, آپ نے اپنا جو تعلیمی ادارہ یہ کب کھولا؟ یہ
1995 में मैंने एकेडमी के तौर पे जो है ना वो बकायदा यहाँ पे पढ़ाना शुरू किया अलीपुर चट्टा में 95 में। वैसे अगर देखा जाए तो मैं बचपन से जो है ना वो 10 साल की उम्र से गांव में छोटे बच्चों को जो है ना वो पढ़ा रहा था। उसके बाद और एक दो अकेडमीज थी वो मैंने यहाँ पे जो है ना वो की, और फिर लाहौर में भी अनमोल के नाम से एक अकेडमी जो है ना वो शुरू की। लेकिन बकायदा आके यहाँ पे रावियंस के नाम से जो है ना वो मैंने 1995 में जो है ना यहाँ पे जो है ना वो स्टार्ट किया था। अच्छा, अक्सर ना लोगों को रावियंस की समझ नहीं आती कि ये क्यों लिखते हैं रावियंस। हाँ जी, जो थोड़ा सा ये नाज़रीन को बता दें कि मैं क्यों लिखता हूँ। हाँ जी, ये असल में ना जी सी गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह एशिया का एक बेहतरीन जो है ना वो कॉलेज है, वहाँ पे आजकल तो वहाँ दाखला लेने हाँ जी वहाँ पे जो स्टूडेंट जो है ना वो पढ़ते हैं उनको रावियंस जो है ना वो कहा जाता है। तो इस लिहाज से मैंने भी इसका नाम जो है ना वो रावियंस जो है ना वो रखा, क्योंकि हर शख्स को और मुझे भी अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज़ के ऊपर जो है ना वो फ़ख्र था कि मैं गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में जो है ना वो पढ़ता रहा हूँ, तो उस नाम की वजह से मैंने ये नाम। ठीक है। अच्छा, आपका माशाल्लाह ATI के साथ भी तल्लुक रहा है जब स्टूडेंट से? नहीं, ATI से नहीं। मेरा किसी भी जो है ना वो मजहबी किसी तंजीम के साथ जो है ना वो तल्लक नहीं रहा। अच्छा, ना ही। अच्छा, अक्सर प्राइवेट अदारे जो हैं वो लिखते हैं इंग्लिश मीडियम जी, जबकि उनके बच्चे जब उनसे फारग होते हैं तो इंग्लिश के साथ साथ उनको उर्दू भी नहीं आती। इसकी क्या वजह है ज़रा ये तो थोड़ा सा बता दें। ना वो इंग्लिश पढ़ सकते हैं सही तरीके से, ना वो उर्दू बोलते हैं, तो ज़रा ये तो बताइएगा। ये आपने बहुत अच्छा जो है ना वो क्वेश्चन जो है ना वो किया है। बाज़ असल में इदारे ऐसे हैं कि जो शायद इंग्लिश के ऊपर जो है ना वो ज़्यादा फोकस करते हैं और उर्दू के ऊपर वो इतना फोकस नहीं करते, या उर्दू को जो है ना वो इतनी इम्पोर्टेंस जो है ना वो नहीं देते, जिस वजह से बच्चों की डिक्टेशन या इस वजह से बच्चों की जो है ना वो कमी जो है ना वो रह जाती है। आम तौर पर अगर इंग्लिश मीडियम स्कूलों में देखा जाए तो यही नज़र आता है कि बच्चों की इंग्लिश जो है ना वो अच्छी है, लेकिन उर्दू जो है ना वो कुछ जो है ना वो कमज़ोर है। इसमें मैं ये नहीं समझता कि इसमें इंग्लिश मीडियम जो स्कूल हैं उनका कोई जो है ना वो ये मामला है, बल्कि ये है कि वहाँ शायद कुछ घर वाले भी कुछ टीचर्स भी उस तरह फोकस जो है ना वो नहीं कर पाते उर्दू के ऊपर जो कि फोकस जो है ना वो करना चाहिए। अब कई ऐसे भी जो है ना वो इदारे हैं इंग्लिश मीडियम इदारे हैं उनका अल्हम्दुलिल्लाह इंग्लिश के ऊपर भी फोकस है और इसी तरह उनका उर्दू के ऊपर भी जो है ना वो बड़ा अच्छा फोकस है और स्टूडेंट जो है वो दोनों सब्जेक्ट्स के अंदर बड़े अच्छे जो है ना वो मार्क्स लेते हैं। अच्छा, नहीं मैंने तो अक्सर देखा है कि बच्चों को ना इमला लिखनी आती है ना अच्छी तरीके से उर्दू लिखना आता, खत आती है खुशखती भी जो जिसे एक हमारे ज़माने में बहुत ज़्यादा तवज्जो दी जाती, बल्कि खुशखती के नंबर दिए जाते थे, तो वो चीज़ें मतलब कि आजकल के बच्चों को पता ही नहीं है इस चीज़ का। मेरे ख्याल से ना ये कुछ मामला आप चार साल पहले की जो है ना वो बात करें, 10 से 15 साल पहले की बात करें तो वो तो हो सकता है, लेकिन आज कल अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना बड़ा इसके ऊपर जो है ना वो हैंड राइटिंग के ऊपर बड़ा फोकस हो रहा है, उर्दू के ऊपर बड़ा फोकस जो है ना वो हो रहा है और इंग्लिश के ऊपर जो है ना वो बड़ा फोकस हो रहा है। और मैं बरहमला जो है ना वो कहता हूँ कि अगर इसकी एग्जाम्पल जो है ना वो देखनी हो तो आप अल कलम रेडिएंट स्कूल के अंदर जो है ना वो देख सकते हैं। इंशाल्लाह जो है ना ये चीज़ें आपको बेहतरीन जो है ना वो नज़र आएंगी। यानी आप जो अल कलम रेडिएंट स्कूल है इसमें जो है खताती के हवाले से, उर्दू के हवाले से भी, इंग्लिश के हवाले से भी, और ख़ास करके मैं पूछना चाह रहा हूँ आपसे कि दीनी वाले से, ये ज़रा हमारे नाज़रीन को बता दें ताकि उनको पता चले कि अल कलम रेडिएंट स्कूल में ये चीज़ें हो रही हैं। जी हाँ, इसमें माशाल्लाह ये भी आपने बड़ा अच्छा जो है ना वो क्वेश्चन किया, और हर इदारे के अंदर इन चीज़ों के ऊपर फोकस जो है ना वो होना चाहिए कि बच्चों की जो है ना वो मजहबी लिहाज से भी जो है ना वो ट्रेनिंग हो, बच्चों की जो भी एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ हैं उनके ऊपर जो है ना वो फोकस जो है ना वो किया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने भी अल कलम रेडिएंट स्कूल के अंदर कारी साहब हैं उनको अपॉइंट किया हुआ है और वो बेहतरीन तरीके से बच्चों को जो है ना वो कुरानी कायदे वगैरह उसका तलफ़ज़ जो है वो बड़े अच्छे तरीके से जो है ना वो पढ़ा रहे हैं। इसके अलावा खुशखती के लिए भी टीचर जो है ना वो अपॉइंट जो है ना वो किए हुए हैं। यानी हर एंगल से, जिस एंगल से हम समझते हैं कि स्टूडेंट को एक शाइनिंग जो है ना वो बेहतर किया जा सकता है, कोशिश हम पूरी जो है ना वो कर रहे हैं कि इस इदारे के अंदर बच्चों को जो है ना वो बेहतरीन तरीके से एजुकेट किया जाए। बिल्कुल ठीक है।
तो आप मैंने ये भी सुना कि आप इधर नमाज वगैरह की भी कोई तरकीब बच्चों को बताएं, वो कैसे करते हैं, कैसे कर रहे हैं? हाँ, वो हम जैसे जो है ना छुट्टी से चंद मिनट पहले जो है ना वो बच्चों को वजू के लिए बाहर जो है ना वो भेज देते हैं, और उसके बाद जोहर की नमाज जो है वो बाकायदा यहाँ पे बाजमात जो है ना वो पढ़ाई जाती है। गुड, यानी इससे बच्चों को नमाज पढ़ने की भी एक आदत पड़ सकती है। बिल्कुल। अच्छा, ये आप दीनी फरीजा तो बड़ा अहम अदा कर रहे हैं, मेरा एक और बड़ा अहम सवाल है कि पिछले तकरीबन मैं कहूँगा ये कि 2000 से हमारी जो तालीम बच्चों को मिल रही है वो जो जिन वैल्यूज़ पे होनी चाहिए वो नहीं है, जिसमें आप देखें कि सिर्फ और सिर्फ नंबर्स पर दौड़ लगी हुई थी जी। तो तबकाती निज़ाम भी बना हुआ था, फिर उसके अलावा जो बच्चों की मुआशरती तरबियत होनी चाहिए थी वो भी नहीं है, तो इस हवाले से थोड़ा सा बारीफ करेंगे कि ये क्यों है हुआ ऐसा, इस दहाई में क्यों हुआ ऐसा? ये असल में ना हमारे लोकेलिटी की, हमारे इलाके की समझ लें कि कुछ बदकिस्मती जो है ना वो ज़रूर है कि यहाँ पे लोग भी ये चाहते हैं कि हमारे बच्चों के जो है ना वो अच्छे नंबर जो है ना वो आएँ, और टीचर्स का भी फोकस जो है ना वो ये होता है, इसलिए इसमें बहुत सी चीज़ें जो है ना, अब अच्छे नंबर लेने के लिए ज़्यादातर जो स्टूडेंट हैं और ज़्यादातर जो टीचर्स हैं वो क्रैमी के ऊपर, रट्टे के ऊपर ही जो है ना वो करते हैं, और बच्चों के अंदर वो सेल्फ राइटिंग जो होनी चाहिए वो नहीं होती। हाँ, इसलिए हमने देखा है कि हमारे लोकेलिटी के अक्सर बच्चे जब आगे FSC में या किसी कंपटीशन में जो है ना वो जाते हैं तो वो पीछे जो है ना वो रह जाते हैं, वो नाकाम हो जाते हैं। तो ये सारे इदारों की ये एक जिम्मेदारी जो है ना वो बनती है कि हम सिर्फ, ये ठीक है कि बच्चों के नंबर भी अच्छे आने चाहिए, लेकिन उसके अलावा ये है कि हम कोशिश करें कि एक उनको परफेक्ट, एक अच्छा इंसान बनाने की जो है ना वो कोशिश करें, और एक इंसान के अंदर, एक स्टूडेंट के अंदर जो वैल्यूज़ होने चाहिए उन वैल्यूज़ को हम डिवेलप करने की जो है ना वो पूरी जो है ना वो कोशिश करें, ना कि ये है कि सिर्फ रट्टे के ऊपर जो है ना उनका फोकस जो है ना वो करके और ये टारगेट बना लें कि उनके नंबर जो है ना वो अच्छे जो है ना वो। अच्छा, मैं ये किसी को थोड़ा सा आगे करूँगा कि पूरी दुनिया में जितने भी इदारे हैं, तलीमी इदारे हैं, वहाँ से ही मुआशरे बन रहे हैं और वहाँ से ही उनको दीनी तालीम, उनको अपने मज़हब की जो तालीम है वो भी दी जाती है, और उसके साथ साथ दुनियावी तालीम भी दी जाती है, और आजकल तो आप जैसा कि समझते हैं वो सारी इंटरनेट पर हुआ है, ऑनलाइन ही बहुत ज़्यादा तालीम दी जा रही है, तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान जो है वो बहुत पीछे है, तो इसको, इसमें क्या करना चाहिए हुकूमत को या प्राइवेट सेक्टर को कि इस जो ये हमारा हदफ है तालीमी, जैसे मुआशरा अच्छा हो सके, जैसे हम तालीम को जदीद कर सकें, उस हवाले से क्या को आप देंगे मशवरा? असल में आज तक ना हमें इसके बारे में ना कोई स्ट्रेटजी जो है ना वो बना ही नहीं सके कि हमने इसके लिए क्या जो है ना वो करना है। पहले ये होता था कि बच्चे जो है ना वो मस्जिद में जाते थे, वहाँ कुरान पाक की तालीम जो है ना वो हासिल करते, उसके बाद जो है ना वो स्कूल में जो है ना वो आते। अब ऐसा जो है ना वो नहीं है, अब बहुत कम ऐसे जो है ना वो बच्चे हैं जो मस्जिद में जो है ना वो जाते हैं, ज़्यादातर बच्चे वो स्कूल्स के अंदर ही जो है ना वो आ रहे हैं। तो ज़्यादा तो बेहतर ये है कि अब स्कूल्स के अंदर जो है ना वो ऐसा एक माहौल जो है ना वो बनाया जाए, ऐसी स्ट्रेटजी जो है ना बनाई जाए कि जिसमें बच्चों को दीनी तालीम भी जो है ना वो दी जाए, और उसके अलावा जो उनकी निसाबी जो है ना वो तालीम है उसकी तरफ भी जो है ना वो फोकस किया जाए, कोई इस लिहाज से टाइम को डिवाइड कर लिया जाए या शिफ्ट जो है ना वो बना दी जाए। तो ये मैं ये समझता हूँ कि ये ज़्यादा जो है ना वो बेहतर जो है ना वो होगा कि अब स्कूल जो है वो इस चीज़ की जिम्मेदारी लें कि हमने बच्चों को दोनों तरह की जो है ना वो एजुकेशन जो है ना वो देनी है। जी सर, असल में आपके स्कूल में रेडिएंट स्कूल जो है, इसकी जो ज़हनी आजमाइश बच्चों के लिए जो होती है, क्योंकि आप माशाल्लाह बड़े मंजे हुए और बड़े पुराने एक टीचर हैं, तो इस हवाले से आपके कोई प्रोग्राम बाहर भी स्कूल से होते हैं या तहसील लेवल पे हो गया या डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हो गया, तो उसमें एक तो हमें ये बताएं वो होते हैं या नहीं, या करवाते हैं नहीं आप, दूसरा ये कि उसमें आज तक आपने कोई क्या इनामात वगैरह आपके बच्चे कामयाब होकर आए हैं, ये ज़रा थोड़ा सा नाज़रीन को बता दें। एक तो हम PSA के लेवल पे हर साल तकरीबन जो है ना वो कोशिश करते हैं नवंबर में एक अदबी सकाफती प्रोग्राम करवाने का, ठीक है, वो अरसा दराज से हम जो है ना वो करवा रहे हैं, और अल्लाह ताला का ख़ास करम है कि उसमें जो अलकलम रेडिएंट स्कूल के बच्चे हैं उन्होंने हमेशा जो है ना वो अच्छी पोजीशंस हासिल की हैं, और सबसे ज़्यादा जो प्राइजेज़ हैं
वो अल कलम रेडिएंट स्कूल के बच्चे ही हर साल जो है ना वो हासिल करते हैं। ये मैं समझता हूँ कि हमारे लिए अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा एजाज़ है कि तलावत के अंदर, नात के अंदर, स्पीच के अंदर सबसे ज़्यादा जो प्राइजेज़ हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह अल कलम रेडिएंट स्कूल ने जो है ना वो हासिल किए हैं। तो बच्चों को हम कोशिश पूरी जो है ना वो करते हैं, बच्चों की नशोनुमा जो है ना वो करने की, इनको ट्रेंड जो है ना वो करने की, और ये जो प्राइजेज हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये इस चीज़ का जो है ना वो सबूत हैं। इसके अलावा क्विज़ के कंपटीशन भी जो है ना वो होते हैं तहसील लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, उनमें भी हमारे जो है ना वो बच्चे पार्टिसिपेट जो है ना वो करते हैं, और उसके अंदर भी कई दफ़ा जो है ना वो हम पोजीशन जो है ना वो हासिल कर चुके हैं। ज़बरदस्त। अच्छा, इसमें जो आप बता रहे हैं कि बेशुमार दफ़ा हमने जो है वो विनर बने हैं इस हवाले से, तो आप अपनी कुछ थोड़ी सी इंतज़ामिया का ये रोल है या ये बच्चों का, ये ज़रा थोड़ा सा ये भी हमें बता दें। हाँ जी, इसमें ना ये है कि पूरा जो टीम वर्क है ना जी, उसका जो है ना वो रोल है। ये हमारी फैकल्टी जो है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का खास जो है ना वो करम है कि जो हम काम जिस टीचर के ज़िम्मे लगाते हैं ना कि आपने ये काम जो है ना वो करना है, वो टीचर पूरी तरह से डिवोटेड हो के तो उस काम को जो है ना वो करते हैं। अगर हमने किसी के ज़िम्मे लगाया कि आपने इन बच्चों को जो है ना वो तलावत के लिए ट्रेंड करना है, तो वो पूरी कोशिश करते हैं, नात वाले, स्पीच वाले। तो ये मैं क्रेडिट जो है ना वो पूरी टीम को और अपनी फैकल्टी को जो है ना वो दूंगा कि वो अल्हम्दुलिल्लाह ना सिर्फ जो है ना निसाबी सरगर्मियों के ऊपर फोकस कर रहे हैं, बल्कि जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं उनके ऊपर भी जो है ना वो फोकस करके बच्चों को बेहतरीन अंदाज में जो है ना वो ट्रेन कर रहे हैं। ठीक है, बहुत अच्छा। ये जो अपना आपकी इंतज़ामिया में खासकर दूसरे दोस्त हैं, आप लीड कर रहे हैं वकास साहब, जी जी, उनके हवाले से भी थोड़ा सा के हवाले से थोड़ा सा वो कैसा कोऑर्डिनेशन हो रहा है या कैसा चल रहा है? तकरीबन 7 साल से जो है ना वो मैं और राणा वकास साहब इकट्ठे जो है ना वो चल रहे हैं इस स्कूल को रन किया है, इस स्कूल को। ठीक है। और मैं इस स्कूल की बेहतरी में बहुत ज़्यादा जो क्रेडिट है वो वकास साहब को जो है ना वो देना चाहूँगा कि उन्होंने दिन रात इसके लिए जो है ना वो कोशिश की है, मेहनत जो है ना वो की, मेहनत जो है ना वो की है। जहाँ मेरी मशावरत की जो है ना वो ज़रूरत होती है वो ज़रूर मुझसे जो है ना वो मशावरत जो है ना वो करते हैं। ठीक है। लेकिन ये है कि उनकी मेहनत के अंदर जो है ना वो कोई शक जो है ना वो नहीं है। ठीक है। और बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह जाफ़शानी से उन्होंने जो है ना वो मेहनत जो है ना वो की है और कर भी जो है ना वो रहे हैं। और वो कहते हैं ना कि जहाँ पे बुढ़ापे का होश और जवानी का जोश, जहाँ पे ये चीज़ें जो है ना वो मिल जाएँ वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह जो है ना वो बरकत ही बरकत जो है ना वो होती है। तो कोई आज तक हमारा कोई ऐसा मतलब अल्लाह का खास करम है, कोई क्लैश जो है ना वो नहीं हुआ। मैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ, वो मेरी जो है ना वो रिस्पेक्ट करते हैं। और इदारे की बेहतरी के लिए, इदारे की बेहतरी के लिए जो भी काम हो, मतलब उसमें हमने कभी ये नहीं देखा जी मैं जो है ना वो सीनियर हूँ तो मैंने अपनी बात को इम्प्लीमेंट जो है ना वो करना है। जब देखा जाता है कि वो एक प्लानिंग जो है ना वो बनाते हैं और वो इदारे के लिए जो है ना वो बेहतर है, तो उस जो चीज़ इदारे के लिए बेहतर होती है उसको हम प्रीफर जो है ना वो करते हैं, बजाय इसके कि हम अपनी अपनी ओपिनियन जो है ना उसको इम्प्लीमेंट जो है ना वो करें। थोड़ा सा मैं आपके गुफ्तगू शुरू करने लगा हूँ। अच्छा, अलीपुर चट्ठा जो है ना, एक वक्त था कि वहाँ बहुत अच्छे इदारे थे तालीमी। जी जी। अब मैं देख रहा हूँ कि क्लास के इसके जो गिरदरवा किलादार सिंह, उनके मुकाबले में अलीपुर चट्ठा जो है वो बहुत पीछे चला जा चुका है। इसकी क्या वजह है तालीमी वाले से? इसमें एक तो ये है कि उस इलाके में जो इदारे जो है ना वो शुरू हुए, जिन लोगों ने इदारे जो है ना वो शुरू किए, उन्होंने शुरू दिन से ही आप समझ लें कि फ़ीस के ऊपर या इन चीज़ों के ऊपर कंप्रोमाइज़ जो है ना वो नहीं किया। अच्छी फ़ीस उन्होंने रखी और अच्छे जो टीचर हैं वो जो है ना वो अपॉइंट किए। हमारी लोकेलिटी को अगर देखें तो इसमें ज़्यादातर लोग जो है ना वो मिडिल क्लास से मीडियाकर जो है ना वो ज़्यादा लोग हैं, वो ज़्यादा फ़ी जो है ना वो पे जो है ना वो नहीं कर सकते, और जो एक अलीट क्लास है वो बहुत जो है ना वो कम है। तो जब सिंपल सी जो है ना वो बात है कि जब लोगों से फ़ी जो है ना वो कम ली जाएगी तो फिर ज़ाहर है कि स्टाफ भी जो है ना वो हम हाईली क्वालिफाइड जो है ना वो इदारे जो है ना वो नहीं रख सकते। बहरहाल इसके बावजूद मैं समझता हूँ कि अलीपुर चट्ठा के जो इदारे हैं वो कम फीस ले के भी बड़ा अच्छा रिज़ल्ट जो है ना वो दे रहे हैं,
अगर उनके साथ रिजल्ट का कंपैरिजन जो है ना वो किया जाए तो अली परचट्ठा का रिजल्ट जो है वो दूसरे एरिया से किसी तरह भी जो है ना वो कम नहीं है। अच्छा सर, मेरा आपसे सवाल ये है कि 7-8 माह जो है ये काफ़ी तालीमी हवाले से कोरोना की वजह से काफ़ी नुकसान हुआ है इदारों का, तो अब चूँकि इम्तहान भी नज़दीक आ चुके हैं जी जी, तो अब मेरा ख्याल है कि आप मुकम्मल जो निसाब है वो या जो मुकम्मल कुरिकुलम है उसको आप तो करवा सकते हैं या इसको शार्ट किया जाए, ये ज़रा हमारे नाज़रीन को बल्कि हुकूमत से जो भी आप कहना चाहते हैं इस हवाले से ज़रा थोड़ा सा बता दें। कम पीरियड के अंदर जो है ना वो पूरा सिलेबस जो है ना वो कवर करना वो तो इम्पॉसिबल है, और मैं हकूमत को जो है ना वो क्रेडिट और खराज तहसीन जो है ना वो पेश करना चाहूँगा कि हकूमत ने इसके ऊपर बड़ा अच्छा जो है ना वो स्टेप लिया है, जो स्मार्ट सिलेबस उन्होंने जो है ना वो बनाया है। अच्छा। ये बहुत ही अच्छा जो है ना वो स्टेप है, और उसमें सिलेबस को जो है ना वो शॉर्ट करके जो इम्पोर्टेंट जो है ना वो चीज़ें हैं, तो ये वाकई हकूमत का एक ऐसा स्टेप है जिसको हमें ज़रूर जो है ना वो सराहना चाहिए, और इसमें बच्चों का जो है ना वो लॉस भी नहीं होगा और इम्तिहानी नुक्ता नज़र से वो अच्छा सिलेबस जो है ना वो उन्होंने सेलेक्ट जो है ना वो किया है, जिसको बच्चे थोड़े अरसे के अंदर जो है ना वो अच्छे तरीके से कवर जो है ना वो करके इम्तिहान जो है ना वो दे सकेंगे, ताकि वो एग्जामिनेशन सिस्टम है वो भी डिस्टर्ब ना हो। बिल्कुल ठीक हो। अच्छा, दूसरा ये है कि प्राइवेट सेक्टर में जो इस वक्त प्रॉब्लम्स आ रहे हैं जी जी, उनको कैसे, मतलब क्योंकि आप सदर हैं करके, उनको कैसे आप हैंडल कर रहे हैं, क्योंकि सारी शिकायत तो मुख्तलिफ स्कूल के आपके पास आती होगी कि ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, तो आप कैसे उनको हैंडल कर रहे हैं वालदैन के वाले से, स्टूडेंट्स के वाले से, क्योंकि अक्सर ऐसा हो रहा है कि जो वाजबात देने हैं ना, मिसाल है आपका स्टूडेंट है तो वो कोशिश कर रहा है कि मुझे वाजबात ना देने पड़े, मैं छोड़ के ये स्कूल किसी और में दाखिला ले जाता हूँ, तो इस हवाले से आप क्या कोई आपने बनाया कोई? ये इंतहाई अहम सवाल आपने भट्ट साहब जो है ना वो किया है। इसमें कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं कि जो हमें भी जो है ना वो समझ नहीं आती, कि सुनने में तो ये है कि दुनिया के जितने भी ममालक हैं वहाँ पे गवर्नमेंट जो है वो प्राइवेट इदारों को प्रमोट करती है ताकि एजुकेशन जो है वो बेहतर से बेहतर हो सके। ठीक है। लेकिन बदकिस्मती की बात है कि यहाँ पे ऐसा जो है ना वो किया जाता है कि यूं ही नज़र आता है कि जैसे हमारे ऊपर कोई तलवार जो है ना वो लटकी हुई है, और आज इदारे बंद हो जाएंगे, महीने बाद साल बाद जो है ना वो बंद हो जाएंगे। तो मैं हकूमती जो नुमाइंदगान हैं उनसे भी ये रिक्वेस्ट जो है ना वो करूँगा कि ज़ाहिर है हम भी इस मुल्क के जो है ना वो शहरी हैं, और हम भी बच्चों को तालीम जो है ना वो दे रहे हैं, और आप इस चीज़ को एक्सेप्ट भी जो है ना वो करते हैं कि प्राइवेट सेक्टर की वजह से हमारा जो मुल्क है उसकी एजुकेशन जो है ना वो बेहतर जो है ना वो हुई है, तो इनको प्रमोट जो है ना वो करना चाहिए, इनकी हेल्प जो है ना वो करनी चाहिए, बजाय इसके कि इनको मतलब हर वक्त जो है ना वो थ्रेट जो है ना वो मुख्तलिफ तरीक़ों से जो है ना वो किया जाए। तो ये बाकी आपने वो कोरोना की जो है ना वो बात की, उसमें बहुत सारे इदारे जो है ना वो सफ़र जो है ना वो उन्होंने किया है। हुकूमत की तरफ से तो अच्छी स्ट्रेटजी थी कि आप लोगों से जो है ना वो फ़ी लें और टीचर्स को जो है ना वो तनख्वाह जो है ना वो दें, लेकिन ऐसा जो है ना मुमकिन जो है ना वो नहीं हो सका, क्योंकि मेरा ख्याल है कि शायद इदारे जो है ना वो 50% फ़ी भी जो है ना वो रिकवर जो है ना वो नहीं कर सके। ये वाकई एक बहुत बड़ा जो है ना वो इकोनॉमिकली भी जो है ना वो लॉस हुआ है, और उसके अलावा सिलेबस के हवाले से भी लॉस हुआ है, लेकिन इकोनॉमिकली भी बहुत ज़्यादा जो है ना वो लॉस हुआ है। और ये देखें, अजीब सी जो है ना वो बात है कि हकूमत ने हर सेक्टर के लिए, हर एक के लिए जो है ना वो एक पैकेज जो है ना वो अनाउंस किया, लेकिन पता नहीं प्राइवेट टीचर्स को या प्राइवेट इदारों को उन्होंने पाकिस्तान का शहरी पता नहीं जो है ना वो नहीं समझा इस हवाले से, मतलब जो है ना वो प्राइवेट स्कूलों के लिए कोई ऐसा पैकेज जो है ना वो अनाउंस नहीं जो है ना वो किया गया। अच्छा जी, गवर्नमेंट जो है ना ये नसाब जो वो कर रही है पूरे मुल्क में जी जी, तो दूसरा गवर्नमेंट ने ये भी नंबर्स की दौड़ भी ख़त्म कर दी, ग्रेडिंग सिस्टम ले कर आ रही है जी जी। इस दफ़ा मेरा ख्याल वही होगा 9-10 का। सही। तो इस हवाले से क्या आप देखते हैं कि जो ग्रेडिंग सिस्टम है इससे भी कुछ अदारों को नुकसान हो सकता है, क्योंकि नंबर्स की दौड़ में तो जिस स्कूल के नंबर अच्छे आ जाते थे उधर लोगों का एक टेम्पो बन जाता था, चले भाई वो स्कूल बड़ा अच्छा, उधर बच्चे दाखिल करवाई जाओ करवाई जाओ, इससे भी नुकसान हो सकता है। तो दूसरा ये कि जो नसाब एक आ रहा है, इस हवाले से ज़रा हमारे नाज़रीन को बता दें। ये
अहम जो है ना वो सवाल है। और पता नहीं जब हुकूमत एक स्ट्रेटजी जो है ना बनाती है और उसके ऊपर उस ट्रैक के ऊपर स्कूल जो है ना वो चलना जो है ना वो शुरू हो जाते हैं, दो चार पाँच साल का अरसा जो है ना वो गुजरता है, फिर उस स्ट्रेटजी को जो है ना वो चेंज जो है ना वो किया जाता है। अब मेरे ख्याल से एक मामला जो है ना वो ठीक तरीके से जो है ना वो चल रहा था, अच्छे तरीके से जो है ना वो चल रहा था और बेशुमार जो है ना वो प्रॉब्लम्स थे, बेहतर था हुकूमत उनकी तरफ जो है ना वो फोकस जो है ना वो करती। लेकिन इस मामले की तरफ चलो हुकूमत की एक अपनी सोच है कि शायद वो इक्वल जो है ना वो करने का लाजमी बात है कि उनके जहन में होगा कोई फ़ायदा जो है ना वो होगा। लेकिन ये समझ नहीं आती कि पता नहीं हुकूमत अब जो इंग्लिश मीडियम स्कूल के बच्चे हैं उनको वो मदारस के बच्चों के बराबर करना चाहती है या मदारस के जो बच्चे हैं उनको जो है ना वो इंग्लिश मीडियम उनके बराबर जो है ना बराबर जो है ना वो करना चाहती है। तो बहरहाल जिस तरह सुनने में आया है कि वो एक ही करिकुलम जो है ना वो बना रहे हैं और उसके अलावा वो पब्लिशर्स के लिए ये है कि इस करिकुलम को सामने रख के तो मुख्तलिफ जो है ना वो बुक्स जो है ना वो आएंगी। मैं इस बारे में ये समझता हूँ कि अगर एक बुक के ऊपर जो है ना वो सारे लोगों को फोर्स कर दिया जाए तो आपने ये बुक ही जो है ना वो पढ़ानी है, तो फिर रिसर्च तो पहले ही हमारे मुल्क में जो है ना वो नहीं है, फिर रिसर्च वाला जो मामला है वो तो ख़त्म जो है ना वो हो जाएगा। कि एक शख्स ने जो है ना वो बुक बनाई है, दूसरा ये कहता है जी मैं इससे बेहतर बुक जो है ना वो मार्केट में लेके आता हूँ, तो वो तो फिर इस बारे में रिसर्च करेगा ही नहीं। जब उसको ये पता है कि ये मेरी बुक जो है ये चीज़ जो है इम्प्लीमेंट हो ही नहीं सकती, हुकूमत की तरफ से ये ला जो है ना वो बन गया है, ये चीज़ है कि आपने जैसे भी हो ये चीज़ जो है ना वो पढ़ानी है, तो इन चीज़ों की तरफ भी जो है ना वो तवज्जो जो है ना वो देना चाहिए। बाकी ये बिल्कुल एक एक्सपेरिमेंट की जो है ना वो बात है कि पहले जब स्टूडेंट 5 क्लास तक जो है ना वो इंग्लिश नहीं पढ़ते थे, 6 में जो है ना वो जाके पढ़ते थे तो उनको काफ़ी जो है ना वो आगे जाके प्रॉब्लम आती थी। और हमने प्रैक्टिकली जो है ना वो फील ये किया है कि जब बच्चे शुरू से ही इंग्लिश मीडियम में जो पढ़ते हैं, ये सोशल स्टडी जो है ना वो पढ़ते हैं, साइंस पढ़ते हैं, तो आगे जाके उनको बिल्कुल जो है ना वो प्रॉब्लम नहीं आती। तो अब ये किया गया है जी 5 क्लास तक जो है ना वो आपने उर्दू मीडियम पढ़ना है और उसके बाद आप इंग्लिश मीडियम जो है ना वो पढ़ेंगे, तो मेरी तो वैसे समझ से जो है ना वो बाहर बात है। जो मैंने प्रैक्टिकली जो है ना वो फील किया है कि जो बच्चे स्टार्ट से जो है ना वो इंग्लिश मीडियम पढ़ते हैं आगे जाके उनको कोई किसी किस्म का प्रॉब्लम जो है ना वो नहीं आता। यानी आपके हिसाब में ये जो निज़ाम लाया जा रहा है 1 करिकुलम ये इतना मुफीद साबित नहीं हो सकता? मेरा नहीं ख्याल कि इतना कोई जो है ना ये मुफीद होगा या इसकी कोई इतनी ज़्यादा जो है ना वो ज़रूरत थी जिसके ऊपर अरबों रुपया भी खर्च जो है ना वो किया जा रहा है और एक नया एक्सपेरिमेंट जो है ना। दूसरा ये मेरा सवाल था कि नंबर्स की दौर में जो स्कूल होते थे, अब वो तो ये है कि अगर ग्रेडिंग भी होगी तो ज़ाहिर है उसमें नंबर तो आएंगे, नंबर तो होगा साथ जो है ना वो ग्रेडिंग जो है ना वो की जाएगी। शायद उसमें ये मामला जो है ना वो एक दफ़ा पहले भी हुआ था कि ये फेल वाला सिस्टम जो है ना वो ख़त्म जो है ना वो करना चाहते हैं, ग्रेडिंग जो है ना वो हो जाए ताकि लिटरेसी रेट जो है उसको जो है ना वो जो है ना वो बढ़ सके। नहीं, लिटरेसी रेट का तो मैं आज चले आगे मुझे ये भी बात देखिए, आप श्रीलंका हमसे बहुत पीछे हैं ठीक है, लेकिन लिटरेसी रेट्स के हवाले से अब लिया जाए तो हमसे बहुत आगे, बहुत आगे है। तो ये लिटरेसी रेट के हवाले से तो मेरा ख्याल है कि हुकूमत को चाहिए कि हमें जो हमारे प्राइवेट सेक्टर है उसको सहूलियात दे, बिल्कुल ठीक है ना। तो उस हवाले से अगर जब तक उनको सहूलियात नहीं तो लिटरेसी रेट नहीं बढ़ सकता जो मर्जी कर ले। दिन ब दिन मेरे नॉलेज में वो ये है कि प्राइवेट सेक्टर को मुश्किलात का शिकार किया दिया जा रहा है, मुख्तलिफ थ्रेट्स दिए जा रहे हैं जिसकी वजह से प्राइवेट अदारे जो वो मुश्किलात का शिकार हो जा रहे हैं। तो इस हवाले से मेरा ख्याल है कि हुकूमत को चाहिए कि वो आसानियाँ पैदा करें ऑनर्स के लिए। अच्छा जी, अच्छा आगे मेरा थोड़ा सा मजहबी वाले क्योंकि आप एक मजहबी घराने की, मैं ये जो बात अभी आपने की है ना उसमें ये कहूँगा कि हुकूमत को चाहिए कि इदारों को फैसिलिटेट जो है ना वो करे, ना कि इदारों को इरीटेट जो है ना वो किया जाए। ठीक है। और हमारे मुल्क में तो ये ज़रूरत है कि कोई शख्स अगर अपने ड्राइंग रूम के अंदर 10 बच्चों को 20 बच्चों को जो है ना वो इकट्ठा करके पढ़ाना जो है ना वो चाहता है तो उसको भी फैसिलिटेट किया जाए। ये देखें कितना अजीब सी बात है कि एक तरफ हुकूमत ने एक ऐसा मामला शुरू किया हुआ है जी आप 20 से 25 बच्चों को जो है ना वो इकट्ठा करके कहीं पढ़ाएं तो हम आपको कापियां भी देंगे, किताबें भी देंगे, हर तरह की फैसिलिटी देंगे और बैठक में पढ़ा, और दूसरी तरफ जो है ना वो ये है जी अगर आपका स्कूल जो है वो 1.5 या 2 कनाल से कम जगह पर होगा तो हम उसको सील जो है ना वो कर देंगे। तो ये मतलब कंट्रास्ट, ये कंट्रोवर्सी जो है ना वो अजीब सी जो है ना वो चीज़ है कि एक इंसान वो किसी लिहाज से भी जो है ना वो
बच्चों को एजुकेट जो है ना वो कर रहा है, ट्रेन जो है ना वो कर रहा है, तो उसको तो थपकी जो है ना वो देनी चाहिए, ना कि उसको मतलब जो है ना वो ये थ्रेट जो है ना वो करना चाहिए। बिल्कुल ठीक। अच्छा जी, अब मैं थोड़ा सा मजहबी तरफ आता हूँ। आपकी जो समाजी खिदमात हैं उनके वाले से थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बता दें, क्योंकि आप एक मजहबी घराने से ताल्लुक रखते हैं, आपकी ज़्यादातर मेरा ख्याल है कि यहाँ पर मजहबी ही खिदमात हैं, तो उस हवाले से थोड़ा सा। शुरू से अल्हम्दुलिल्लाह ना बड़ा अरसा दराज से जो अलीपुर चट्ठा की मुख्तलफ समाजी तनजीमें हैं या मजहबी तनजीमें हैं उनके साथ जो है ना वो तल्लक रहा है, और वालदैन ने ऐसी जो है ना वो ट्रेनिंग दी थी कि आपने बेटा ये दुनिया और आखरत जो है ना इसको बैलेंस करके जो है ना वो आपने चलना है, ये नहीं कि सिर्फ आप दुनिया के ऊपर जो है ना वो फोकस जो है ना वो करें और साथ साथ आखरत के बारे में भी जो है ना वो सोचना है। तो कोशिश जो है ना वो पूरी जो है ना वो करते हैं कि समाजी तौर पे लोगों की जो है ना जहाँ तक मुमकिन हो खिदमत जो है ना वो की जाए, और मजहबी तौर पे भी जहाँ तक जो है ना वो मुमकिन हो वो उन कामों में भी जो है ना वो पार्टिसिपेट जो है ना वो किया जाए, ताकि हम आखरत के लिए भी कुछ तोशा जो है ना वो हासिल कर सकें। बिल्कुल ठीक। अच्छा, एक और बड़ा अहम सवाल आ गया मेरे जहन में कि हमारा जो मुआशरा है इस वक्त, मेरा ख्याल है कि वालदैन के बाद हमारे जो तालीमी इदारे हैं, मुआशरे की तरबियत करना इनकी ज़िम्मेदारी है, तो हमारा तो जो मुआशरा पिछले 20 साल जो गुजरे हैं उसमें तो बिगड़े ही है, हम अपनी सकाफत को भूल चुके हैं। इस वक्त हमारी ना सकाफत है, ना हमारी ज़बान है, ना हम अपना कोई भी चीज़ हम देखें तो हम तो गैरों की इस्तेमाल किए जा रहे हैं, इस हवाले से थोड़ा सा बताएँगे आप कि इदारों को क्या करना चाहिए। इसमें एक तो मैं ये कहूँगा, वो कहते हैं ना कि एक्शन स्पीक्स लाउडर दैन वर्ड्स, हम असल में ना बातें बड़ी जो है ना वो करते हैं, अच्छी बातें जो है ना वो करते हैं, लेकिन अमल उस पर जो है ना वो नहीं करते। जो इस्लाम ने हमें सबसे ज़्यादा ये कहा है वो ये है कि आप अपनी भी इसलाह करें, लोगों की भी जो है ना वो इसलाह करें, और अगर हम हर रोज़ इस चीज़ का जो है ना वो एनालिसिस करें तो हम देख सकते हैं कि आज कहाँ तक हमने अपनी रेफर्मेशन की है, इसलाह की है, या लोगों की जो है ना वो की है। दूसरी बात जो है ना वो ये है कि इस हमारे मुआशरे के अंदर बदकिस्मती ये है कि जिन जिन लोगों के फ़राइज़ हैं उनको वो जो है ना वो नहीं पहचान रहे। जो पेरेंट्स को अपना रोल अदा करना चाहिए वो उस रोल को जो है ना वो पूरी तरह जो है ना वो अदा नहीं कर रहे। जो टीचर्स को अदा करना चाहिए उसमें मैं समझता हूँ कि टीचर्स भी किसी हद तक जो है ना वो गफलत जो है ना वो बरत रहे हैं। तो ये टीचर्स का रोल बहुत जो है ना वो बड़ा है, पेरेंट्स का रोल जो है ना वो बहुत बड़ा है। अगर ये दोनों अच्छे तरीके से अपना रोल जो है ना वो प्ले करें तो लाजमी बात है कि मुआशरे के अंदर एक बेहतरी जो है ना वो आए, मुआशरती जो बुराइयाँ हैं वो बहुत ज़्यादा जो है ना वो कम हो जाएँ। तो ये बहुत बड़ा जो है ना वो किरदार है। और एक क्रिटिक, एक नाकद ने जो है ना वो कहा था कि जिस मुआशरे के टीचर्स और उलमा, उलमा और टीचर्स जो हैं उनका रोल जो है ना वो पॉजिटिव होगा, उस मुआशरे के अंदर बुराइयाँ जो है ना वो बहुत ही जो है ना वो कम होंगी, बुराइयाँ ख़त्म जो है ना वो हो जाएंगी। लेकिन इसमें ज़रूर हमसे जो है ना वो सुस्ती जो है ना वो हो रही है। एज ए टीचर हमें पेरेंट्स को सबको जो है ना वो अपनी कोशिश जो है ना वो पूरी करनी चाहिए। बाज़ लोग एलर्जिक हो जाते हैं जी ये काम मामला जो है ना वो नहीं हो रहा, लेकिन हमारा जो है काम है वो है स्ट्रगल करना, हमें स्ट्रगल से पीछे जो है ना वो नहीं हटना चाहिए, हमने कोशिश को जो है ना वो नहीं छोड़ना, उससे एलर्जिक नहीं होना। बाकी कोशिश करना इंसान का काम है और समर जो है वो अल्लाह ताला की ज़ात जो है ना वो ज़रूर देती है। अच्छा, इसी वाले से मैं ये चाहूँगा कि आप मुझे हमारे नाज़रीन को ये भी बता दीजिए कि जो इस वक्त हमारी वैल्यूज़ चल रही हैं तालीमी वैल्यूज़ जी, उनको किस तरह का होना चाहिए? तालीमी जो वैल्यूज़ जो हमारी हैं, मतलब क्या इससे आप, मैं थोड़ा सा उसमें ईमान जी जी ठीक है सही है, उसमें तंजीम तंजीम बिल्कुल जो ठीक, किन चीज़ों पे मतलब ये है कि इसमें तालीमी वैल्यूज़ के अंदर ना असल में दोनों जो है ना वो चीज़ें आ जाती हैं कि मुआशरती तौर पे एक जो अच्छा सिटीज़न है, एक जो अच्छा शहरी है, उसके अंदर जो है ना वो क्या खूबियाँ जो है ना वो होनी चाहिए, वो हमारे स्टूडेंट्स में हमारे लोगों के अंदर जो है ना वो, और दीनी लिहाज से मजहबी लिहाज से एक अच्छा जो मुसलमान है उसके अंदर क्या क्या जो है ना वो खूबियाँ जो है ना वो होनी चाहिए, बल्कि जो अच्छा मुसलमान है उसके अंदर तो होती सारी जो है ना वो खूबियाँ हैं। तो ये चीज़ बड़ी जो है ना वो अहम है, और इस
चीज़ को इनकलकेट करने में असातिज़ा का बहुत बड़ा जो है ना वो रोल है, बल्कि ये असातिज़ा का जो है ना वो रोल क्या मैं समझता हूँ कि फ़र्ज़ है कि इन चीज़ों के ऊपर जो है ना वो पूरा कंसंट्रेट और फोकस करना है। ठीक है। अच्छा जी, इस वक्त गुज़श्ता एक माह से, क्योंकि आप एक मजहबी शख्सियत इस पास, इसलिए मेरा ये बनता है सवाल आपसे करना, जो नबी पाक चूँकि हमारे लिए वो अल्लाह के बाद सब कुछ वही है, तो उनके हवाले से कुछ जो ममालक हैं वो पहले भी करते रहे हैं और आज भी फ्रांस है जिसमें अभी अभी वो, तो इस हवाले से आप अपने मुसलमान भाइयों को क्या पैगाम देंगे और क्या करना चाहिए हमें, किस तरह हमें इस चीज़ को रोकना चाहिए या हुकूमत को क्या करना चाहिए और इस पर सख्ती से इम्प्लीमेंट करना चाहिए या क्या करना चाहिए, ज़रा थोड़ा सा ये बता दें। सबसे पहले तो मैं PSA के प्लेटफॉर्म से इस चीज़ की जो है ना वो मजम्मत करता हूँ कि जो फ्रांस या दूसरे ममालक के अंदर ऐसा जो है ना वो हो रहा है कि वो मैं तो ये कहूँगा कि गैरते ईमानी को, मुसलमानों की गैरत को अक्सर जो है ना वो चेक कर ललकारते या चेक जो है ना वो करते रहते हैं और शायद आज तक वो इस चीज़ को नहीं पहचान सके कि हमारे अंदर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोहब्बत है वो हमेशा जो है ना वो रहेगी और उस मोहब्बत को कोई भी जो है ना वो ख़त्म नहीं कर सकता। और इसके लिए हमारा यही है कि एज ए मुस्लिम हमें जो है ना वो मुतहद होना चाहिए, जो इस्लामी ममालक हैं उनको जो है ना वो मुतहद होना चाहिए। जब वो मुतहद होकर इस आवाज़ को जो है ना वो बुलंद जो है ना वो करेंगे तो फिर किसी की जो है ना वो जुरत जो है ना वो नहीं है कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताही करने का कोई सोच भी जो है ना वो सके। तो अपना हमें ये इसमें ज़्यादातर हमें इकट्ठे होने की ज़रूरत है। बिल्कुल। तो क्या इसमें जो मुस्लिम ममालिक हैं वो उनको क्या पैगाम देंगे आपकी, उनको कैसे करना चाहिए या किस तरह इकट्ठे होना चाहिए, मतलब कि इस वक्त तक तो मुझे तो सिवाय पाकिस्तान के कोई और नज़र ही नहीं आ रहा। अब इसमें पाकिस्तान और तुर्की या ईरान, उन्होंने बिलाशुबा स्टैंड लिया है, एहतजाज तो दूसरे ममालिक में भी हुआ है, लेकिन चीज़ वही है कि जो अमली तौर पे जो है ना वो नज़र आया। अगर अमली तौर पे इस्लामी ममालक जो हैं वो फ्रांस के सफ़ीर को कर देते हैं निकाल जो है ना वो देते हैं और उनकी जो मसनूआत हैं जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके ऊपर जो है ना वो उनको बैन जो है ना वो कर देते हैं, तो ये एक प्रैक्टिकली उनको जो है ना वो मैसेज जो है ना वो जाएगा और उसके बाद कभी हो ही नहीं सकता कि फ्रांस या किसी और मुल्क की जो है ना वो जुरत हो कि वो इस तरह का कोई कदम जो है ना वो उठाए। अच्छा जी, आखिर में मैं अपने इमाम के नाम, चूँकि आपने तीन हवाले से देना है, एक तो आप माहिर तालीम हैं, दूसरा आप मजहबी शख्सियत हैं, तीसरा आप एक समाजी शख्सियत भी हैं, इन्हीं हवाले से आपने अवाम को, अपने वालद बच्चों के वालदैन को, बच्चों को पैगाम देना है, वो ज़रा प्लीज़ पैगाम दे दें। मैं अपने तमाम सुनने वाले जो लोग हैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूंगा और उनको ये मैसेज भी जो है ना वो देना चाहता हूं कि अपनी जो शख्सियत है, अगर आप टीचर हैं तो आप अपनी शख्सियत को ऐसा जो है ना वो बनाएं कि दूसरे देखने वाले जो है ना वो आपसे इम्प्रेस हों। आप बच्चों के लिए बल्कि पूरी सोसाइटी के लिए आप रोल मॉडल हैं। आपको एक मुकम्मल जो है ना वो टीचर बनना है, अपने फ़राइज़ को जो है ना वो सरंजाम जो है ना वो देना है, और उसके अलावा ये है कि आपने इखलाकी तौर पर भी एक रोल मॉडल जो है वो सारे लोगों के लिए बढ़ना है। और मैं ये भी जो है ना वो कहूँगा कि हमेशा एक बैलेंस जो है ना वो रखें। ज़ाहिर है हम मुसलमान हैं, आखरत के ऊपर हमारा ईमान है, हमने जो है ना वो अल्लाह ताला के सामने जो है ना वो पेश होना है, तो एक बैलेंस जो है ना वो रखा जाए, सिर्फ दुनिया के पीछे जो है ना वो ना भागा जाए, आखरत की भी जो है ना वो हमें फ़िक्र हो। जब हम दुनिया में अपना सही जो है ना वो किरदार अदा करेंगे और आखरत की फ़िक्र भी जो है ना वो करेंगे तो ऑटोमेटिकली इंशाल्लाह हम लोगों के लिए रोल मॉडल जो है ना वो बन जाएंगे, लोग हमसे जो है ना वो इम्प्रेस होंगे और हमारी ज़िंदगी, ये दुनियावी ज़िंदगी भी और उखरवी ज़िंदगी भी जो है उसमें लाजमी अल्लाह ताला के फजल व करम से हमें कामयाबी जो है ना वो मिलेगी। बहुत शुक्रिया सर आपका। जी नाज़रीन, आपने बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू जनाब मियां सानुल्लाह साहब की सुनी। इनकी जो खिदमात हैं वो वाकई काबिल स्ताइश हैं। सिर्फ मैं नहीं बल्कि ये पूरा अलीपुर चट्ठा, जितने भी स्कूल ऑनर्स हैं, जहाँ की जितनी भी शख्सियात हैं वो करती हैं। यही वजह है कि ये पिछले गुज़श्ता 15 साल से सदर भी आ रहे हैं,
मजहबी हवाले से भी इनकी गुफ्तगु सुनी है आपने, समाजी हवाले से भी इनकी गुफ्तगु सुनी है आपने। ये प्योरली बहुत ही अच्छे टीचर भी हैं, बहुत अच्छे प्रोग्राम भी इनकी ज़ेरे इंतज़ाम यहाँ अलीपुर चट्टा में हुए हैं, और इंशाल्लाह हम दुआ करते हैं कि ये आइंदा इनको अल्लाह पाक सेहत भी दे और ये इसी तरह करते रहें। तो इसी तरह ये हमारे बच्चों की जो आबियारी है, तलीमी आबियारी है या करदार साजी है, उसमें एक ये अहम रोल अदा कर रहे हैं, वो होता रहे। तो इन्हीं अल्फाज के साथ मैं जनाब मियां सानू साहब से आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।